Hello students, how are you all? I hope you all are fine. Let's start our new chapter, chapter number 7, Particulate Nature of Matter. Chapter section 7.1 Matter, 7.2 Different States of Matter. In enter particle spacing in the three states of matter, particles movement in different states of matter. Introduction. Everything you see around you, such as air, water, soil, wood, metal, even your body is made up of matter. Matter is anything that has mass or occupies space. But matter is not just one continuous substance. It is made up of tiny invisible particles that combine in different ways to form various materials. देखिए आप सब जानते हैं जितनी भी चीज़ें हमारे आसपास हैं एयर वाटर सॉइल वुड मेटल और इवन हमारी बॉडी सब किसी न किसी मैटर से मिल करके बने हुए हैं। मेटल जो कुछ मेटल वो होता है जिसका कुछ मास होता है या फिर वो स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहा होता है। मैटर एक कॉन्टिन्यूस सब्सटेंस नहीं होता है, ये मेड अप होता है। ये किसका बना होता है? ये छोटे छोटे इनविजिबल पार्टिकल्स का बना होता है जो कि कंबाइन किए जाते हैं डिफरेंट वेज में और वेरियस मटेरियल्स उनसे बनते हैं। ये पार्टिकल्स बहुत ही स्मॉल होते हैं जिनको आप देख नहीं सकते हो इवन विद अ माइक्रोस्कोप से भी आप इनको नहीं देख सकते हो। जो अरेंजमेंट है मूवमेंट है और स्पेस है इन पार्टिकल्स के बीच में वो डिटरमाइन किया जाता है एक सब्सटेंस के थ्रू जिसे सॉलिड लिक्विड और गैस कहा जाता है। इस चैप्टर में हम फंडामेंटल आइडियाज के बारे में पढ़ेंगे दैट ऑल मैटर इज मेड अप ऑफ पार्टिकल्स। जितने भी मैटर्स हैं वो कुछ पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आगे। 7.1 मैटर। लेट अस परफॉर्म एन एक्टिविटी। एक्टिविटी 1 परफॉर्म करनी है आपने। These specks of chalk powder can be broken further into smaller particles by further grinding. Let's imagine that this process of grinding continues. Eventually, we would reach a stage where the chalk particles cannot be broken down further in any method whatsoever. देखिए इस एक्टिविटी के अंदर क्या हो रहा है कि एक चॉक के बीच को पाउडर किया जा रहा है और वो इतना ज़्यादा उसको फाइनली ग्राइंड किया जा रहा है अगेन एंड अगेन कि एक पॉइंट पर आकर के वो बिल्कुल ही जो है उसके जो पार्टिकल्स हैं वो आगे फर्दर ब्रोक होने बंद हो जाएंगे। The tiny units obtained at this stage are the basic building blocks of that the chalk was made up of. मीन्स ये जो टाइनी यूनिट्स है मीन्स ये जो छोटे छोटे पार्टिकल्स अब बन गए हैं ये बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स है जिनकी वजह से वो चॉक बनाया गया था। इसका मतलब ये है कि एक सिंगल होल पीस ऑफ जो चॉक है वो किससे बना हुआ है? लार्ज नंबर ऑफ स्मॉलर यूनिट से। एक छोटा सा चॉक बहुत बड़ी यूनिट ऑफ पार्टिकल से मिलकर के बना हुआ है। इन यूनिट्स को जो है जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं चॉक के इन यूनिट्स को बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होते हैं कि एक बेसिक यूनिट होती है जिससे कि एक लार्ज पीस ऑफ सब्सटेंस या मटेरियल क्रिएट किया जाता है जैसे कि चॉक grain of sand and clay are not the smallest unit of bigger rocks. They are also made up of a large number of their constituent particles. Activity 2 आपने खुद से परफॉर्म करनी है। The water on top tastes sweet after dissolving sugar. It must be present in solution. Sugar particles can no longer be observed, but their presence can be sensed by taste. देखिए जब पानी के अंदर जो है पानी के अंदर शुगर को डिजोल्व किया जाता है तो उसके बाद क्या होता है कि पानी जो है पानी का टेस्ट स्वीट लगने लगता है, मीठा लगने लगता है। मीन्स इसलिए ये सॉल्यूएंट के अंदर प्रेजेंट है तभी मीठा लग रहा है। शुगर के जो पार्टिकल्स हैं वो आप पानी में नहीं देख पाएंगे बट आप उसकी प्रेजेंस को टेस्ट से सेंस कर सकते हैं। जब आप टेस्ट करेंगे तो आप पता कर सकते हैं कि वो वाटर स्वीट है। जब शुगर पानी के अंदर मिल जाती है तो ये ब्रेक डाउन और ब्रेक कर देती है एक कॉन्स्टेंट पार्टिकल्स को जहाँ पर उन्हें आगे ब्रोकन नहीं किया जा सकता। टाइनी ग्रेन्स ऑफ शुगर मेड अप ऑफ मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ सच कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। जो छोटे से ग्रेन्स हैं शुगर के वो बने होते हैं मिलियन एंड मिलियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स से।
जो छोटे छोटे शुगर पार्टिकल्स हैं वो सेपरेट किए जाते हैं, सेपरेट कर सकते हैं और ऑक्यूपाई करते हैं एक अवेलेबल स्पेस को वाटर पार्टिकल्स के बीच में। जो स्पेस होता है उसे ऑक्यूपाई कर लेते हैं, जिसकी वजह से जो है जो स्पेस है पार्टिकल्स के बीच में उसे बोला जाता है इम्पार्टिकल स्पेस। 7.2 different states of matter. The constituent particles of matter are held together through forces which are attractive in nature. These forces are called impartial attractions. जो कॉन्स्टिट्यूशन पार्टिकल्स हैं मैटर के वो हेल्ड किए जाते हैं कुछ फोर्सेस के थ्रू, जो कि अट्रैक्ट कर रहा होता है, नेचर के अंदर अट्रैक्ट होते हैं, एंड इन फोर्सेस को ही इम्पार्टिकल अट्रैक्शन कहा जाता है। इनकी जो अट्रैक्शन की स्ट्रेंथ है वो डिपेंड करती है सब्सटेंस का नेचर कैसा है और उनका इम्पार्टिकल डिस्टेंस कैसा है। एंड इवन एक जो स्लाइट इंक्रीज हो जाता है डिस्टेंस के अंदर वो डिक्रीज कर देता है इम्पार्टिकल फोर्स को ड्रास्टिकली, मीन्स बहुत ज़्यादा जो है उसके अंदर फोर्स डिक्रीज हो जाता है। लेट्स एक्सप्लोर दीज अट्रैक्शंस बाय वेरी इन डिफरेंट स्टेट्स। अब जो ये अट्रैक्शंस हैं डिफरेंट होते हैं, डिफरेंट स्टेट्स के अंदर कैसे होते हैं आइए रीड करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम सॉलिड स्टेट्स की। सॉलिड क्या है? फंडामेंटल स्टेट्स है मैटर की। इसकी एक डिफाइनाइट शेप होती है और एक वॉल्यूम होती है। दिस इज ड्यू टू द फैक्ट दैट इन सॉलिड द पार्टिकल्स आर टाइटली पैक्ड एंड सो इंटरपार्टिकल अट्रैक्शंस आर वेरी स्ट्रॉन्ग। ये इस वजह से होता है क्योंकि जो सॉलिड्स हैं वो सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं, जब सॉलिड की बात करते हैं तो जो उसके पार्टिकल्स हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं और उनका जो इंटरप्रैक्टिकल पार्टिकल जो अट्रैक्शन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। जो स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है अट्रैक्शन का वो होल्ड करता है पार्टिकल्स को और फिक्स कर देता है पोजिशन में एंड उन्हें दूर होने से, फ्री होने से जो है बचाता है। पार्टिकल्स जो है मूव कर सकते हैं और एक दूसरे मूव टू एंड फ्रो मीन अबाउट देयर पोजीशन, अपनी पोजीशन से जो है मूव कर सकते हैं बट कैन नॉट मूव पास ईच अदर, एक दूसरे को पास करके मूव नहीं कर सकते हैं। इफेक्ट ऑफ हीट ऑन सॉलिड्स। जब सॉलिड्स को हीट किया जाता है तो उनके पार्टिकल्स के अंदर वाइब्रेशन होती है बहुत ज़्यादा और एक स्टेज पर जाकर के जब ये वाइब्रेशन जो है बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो रही होती हैं तो ये पार्टिकल्स जो है एक दूसरे को लीव करना छोड़ना शुरू कर देते हैं एंड इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वीक हो जाता है एंड सॉलिड गेट्स कन्वर्टेड इनटू द लिक्विड स्टेट। सॉलिड लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो जाते हैं और जो टेम्परेचर है जो जिसकी वजह से ये हो रहा है उसे मेल्टिंग पॉइंट कहा जाता है सॉलिड का। मेल्टिंग पॉइंट मिनिमम टेम्परेचर जिस पर सॉलिड मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर के साथ, तो उसे ही मेल्टिंग पॉइंट कहा जाता है। एक लिक्विड स्टेट के अंदर पार्टिकल्स जो हैं एक दूसरे से दूर चले जाते हैं और कंपेयर टू सॉलिड स्टेट के अंदर जो है पार्टिकल्स एक दूसरे के पास रहते हैं, बट जो मेल्टिंग लिक्विड स्टेट के अंदर क्या होता है पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर चले जाते हैं। कुछ सॉलिड्स के अंदर वीक इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, इस वजह से जो उनका मेल्टिंग पॉइंट है वो लो होता है और कुछ का जो है बहुत जो उनका अट्रैक्शन होता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है, अट्रैक्टिव फोर्स, इसलिए उनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। एक ये टेबल गिवन है जिसमें मेल्टिंग पॉइंट्स हैं सम सॉलिड्स के। देखिए आई 0 डिग्री पर मटेरियल और उनके मेल्टिंग पॉइंट गिवन है। आई 0 डिग्री पर यूरिया 133 डिग्री सेल्सियस एंड आयरन 1538 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट होता है। एक्टिविटी 3 आपने खुद से परफॉर्म करनी है। नंबर 2 लिक्विड स्टेट। Liquids do not have a fixed shape, but they have a fixed volume. This means a liquid can flow and take the shape of the container they are kept in. This because of the particles of liquids are free to move. देखिए लिक्विड के अंदर लिक्विड की एक फिक्स शेप नहीं होती है, एक फिक्स वॉल्यूम नहीं होती है। लिक्विड को जैसे लिक्विड को फ्लो कर सकते हैं जिस शेप के कंटेनर में आप जानेंगे ये उसकी शेप ले लेगा, क्योंकि जो लिक्विड के पार्टिकल्स हैं वो फ्री होते हैं मूव करने के लिए, वो इजीली मूव कर सकते हैं। एक्टिविटी 4 आपने खुद से परफॉर्म करनी है।
लिक्विड्स के अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो टाइटली पैक नहीं होते हैं जैसे कि सॉलिड्स में होता है, इसलिए ये जो है इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बहुत कम होता है। इसी वजह से जो पार्टिकल्स हैं वो स्लाइड ओवर कर जाते हैं एक दूसरे के ऊपर एंड फ्रीली मूव कर सकते हैं। अफेक्ट ऑफ हीट ऑन लिक्विड्स। When a liquid is heated, a stage comes when it starts boiling. The temperature at which a liquid boils turn into vapor at atmospheric pressure is called its boiling point. देखिए जब लिक्विड को हीट किया जा रहा होता है वो एक स्टेज पर जाकर के वो बॉयल करना स्टार्ट कर देता है। मीन्स एक टेम्परेचर पर आप उसको कंटिन्यू रखते हैं, कुछ देर बाद आप देखते हैं कि वो बॉयल होना स्टार्ट हो रहा है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के साथ ये जो है वेपर में कन्वर्ट हो रहा होता है। जिस पॉइंट पर वो बॉयल होना स्टार्ट हो रहा होता है तो उसे उसका बॉइलिंग पॉइंट कहा जाता है। जो मूवमेंट है पार्टिकल्स की वो बहुत तेजी से हो रही होती है एक दूसरे के ऊपर से, इस वजह से जो क्या होता है जो इंटर पार्टिसिपल फोर्स होता है वो डिक्रीज होने लग जाता है। एंड जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो छिप जाते हैं लिक्विड स्टेट से एंड लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो जाता है और गैसियस स्टेट में चला जाता है। Gaseous state. Gases are very different from solids and liquids. They do not have a fixed shape and also do not have a fixed volume. A gas spreads out and fills the entire space available to it. देखिए गैसेस जो है सॉलिड्स और लिक्विड से बिल्कुल डिफरेंट होती हैं, इनकी भी फिक्स शेप नहीं होती है, ना ही एक इनकी फिक्स वॉल्यूम होती है। जैसी गैस स्प्रेड होती है तो वो जितना भी स्पेस अवेलेबल होता है उसमें फैल जाती है, स्प्रेड हो जाती है। गैसेस के अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे से बहुत दूर होते हैं एंड जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उनके बीच में वो नेग्लिजिबल होता है, मीन्स बहुत ना के बराबर होता है। एंड इसी वजह से पार्टिकल्स जो है फ्रीली मूव करते हैं पूरे के पूरे डायरेक्शंस में, ऑल डायरेक्शंस के अंदर एक हाई स्पीड में। इसी वजह से गैस स्प्रेड हो जाती है बहुत फास्टली एंड कंप्रेस्ड हो जाती है बहुत इजीली। लिक्विड और गैसेस फ्लो करते हैं और वो उनकी एक फिक्स शेप नहीं होती है। ये प्रॉपर्टीज जो है सॉलिड्स में देन फॉर्म करती हैं सॉलिड्स में एंड क्लासिफाई करती हैं एज अ फ्लूइड। मीन्स लिक्विड और गैसेस को फ्लूइड कहा जाता है। एक्टिविटी 5 आपने खुद से करनी है। 7.3 in interparticle spacing in the free state of matter. Let's perform the following activity. Activity 6 आपको perform करनी है। Repeat this activity using water and observe. You would observe that the water is practically incompressible. Let's perform the another activity to learn about the interparticle space in liquid. देखिए आपने ये एक्टिविटी रिपीट करनी है और ऑब्जर्व करना है। पानी का यूज़ करके, वाटर का यूज़ करके जब आप रिपीट करेंगे तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि जो वाटर है उसके पार्टिकल्स इनकम्प्रेसिबल है, मीन्स उनको कंप्रेस नहीं कर सकते आप। एक्टिविटी 7 आपने परफॉर्म करनी है। नेक्स्ट आप ऑब्जर्व करेंगे कि जब शुगर ऐड कर रहे हैं आप पानी के अंदर, जो लेवल है वाटर का वो इंक्रीज हो रहा है, बट आफ्टर डिसोल्यूशन होने के बाद क्या होएगा, वो डिक्रीज कर जाएगा, थोड़ा सा जो है डिक्रीज हो जाएगा, बिकॉज जो वॉल्यूम है सॉल्यूशन की वो लेस देन है द सम ऑफ द वॉल्यूम ऑफ वाटर एंड शुगर। वाटर और शुगर की जो वॉल्यूम है उसके सम से सॉल्यूशन की वॉल्यूम कम है। इंडिकेट करती है देयर इज सम स्पेस बिटवीन द वाटर पार्टिकल्स। जब शुगर डिजोल्व हो जाती है पानी के अंदर तो ये शो करती है कि पानी के अंदर कुछ स्पेस है वाटर पार्टिकल्स के बिटवीन, जो स्पेस है जिसकी वजह से ये डिजोल्विंग हो रही है। Repeat activity 7 with other some solids such as common salt or glucose and insoluble solids like sand and stone pieces. आप activity 7 repeat कीजिएगा, आपको और अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा। अगर आप जब सैंड लेकर के देखेंगे तो सैंड के केस में क्या होगा, जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं वो डिजोल्व नहीं होंगे पानी के अंदर जब उसे पानी के अंदर ऐड किया जाएगा। सैंड पार्टिकल्स जो हैं सेटल डाउन हो जाएंगे और ऑक्यूपाई कर लेंगे कुछ स्पेस को कंटेनर के अंदर, कॉजिंग द टोटल वॉल्यूम टू इंक्रीज, जिसकी वजह से जो टोटल वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो जाएगी।
7.4 Let's find out about the movement of particles in three states of matter. आइए फाइंड आउट करते हैं पार्टिकल्स की मूवमेंट थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर के अंदर. एक्टिविटी एरिया आपने परफॉर्म करनी है. दिस हैपेंस बिकॉज द वाटर पार्टिकल्स आर इन constant motion. First they pull out the particles of potassium permanganate from its grain and later they hit these particles so that they get spread throughout the liquid. ये देखिए ये तब होता है जब वाटर पार्टिकल्स जो है एक कांस्टेंट मोशन के अंदर होते हैं और जब आप पुल आउट कर देंगे पार्टिकल्स को पोटेशियम परमैंगनेट से की हेल्प से उसके ग्रेन में से, तो लेटर वो हिट करेंगे पार्टिकल्स को और जिसकी वजह से वो लिक्विड के अंदर स्प्रेड आउट हो जाएंगे. इन केस ऑफ मैनी सब्सटेंसेस द constituent particles are held together strongly. The water particles are unable to pull these out. अगर हम बहुत सारे सब्सटेंसेस की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो है एक साथ स्ट्रॉन्गली पैक्ड हो जाएंगे वाटर पार्टिकल्स के साथ, जिसकी वजह से आप उसको पुल आउट नहीं कर सकते हैं. सब्सटेंसेस जैसे कि सैंड ये इनसॉल्युबल है वाटर के अंदर, नहीं, ये पानी के अंदर नहीं होती है. When an incense stick is burned out in one corner of the room, initially the fragrance is felt only around the incense stick. देखिए जब एक इंसेंस स्टिक यानी कि जो अगरबत्ती धूप होती हैं उनको बर्न करते हैं रूम के एक कॉर्नर में रख करके, तो स्टार्टिंग में जो फ्रेगनेंस है उसके पास ही आ रही होती है, उस स्टिक के पास से आ रही होती है. शॉर्टली आप स्मेल करते हैं और जो फ्रेगनेंस है पूरे रूम के अंदर फैल जाती है. बिकॉज जो ये इस वजह से होता है जो फ्रेगनेंस के पार्टिकल्स हैं वो स्प्रेड हो रहे हैं पूरे रूम के अंदर और फिल कर रहे हैं. ये शो कर रहा है जो पार्टिकल्स ऑफ एयर है वो मूव करते हैं कॉन्स्टेंटली, जो एयर के पार्टिकल्स हैं वो कॉन्स्टेंटली मूव करते रहते हैं. एयर पार्टिकल्स हिट कर रहे हैं फ्रेगनेंस को जिसकी वजह से वो पूरे रूम के अंदर फास्टली मूव करती हुई स्प्रेड हो रही है. अब जो हमने इस चैप्टर में लर्न किया है उसके हिसाब से हम कह सकते हैं मैटर जो है कुछ स्मॉल पार्टिकल से मिलकर के बना होता है और जिनके अंदर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है. स्ट्रेंथ ऑफ अट्रैक्शन फोर्स बिटवीन पार्टिकल्स इज रिलेटेड टू द डिस्टेंस बिटवीन देम. जो स्ट्रेंथ है अट्रैक्टिव फोर्सेस की पार्टिकल्स के बिटवीन वो एक रिलेशन बताता है उनके डिस्टेंस के बीच में. मीन्स इट टर्न जो इनकी टर्न है वो डिपेंड करती है उनके थर्मल एनर्जी पर, मीन्स उनकी हीट एनर्जी पर. It is the thermal energy of the particle that determines the physical state of the matter. इसलिए जो थर्मल एनर्जी होती है पार्टिकल्स की वो डिटरमाइन करती है उनकी फिजिकल स्टेट ऑफ मैटर को. इन द सॉलिड स्टेट थर्मल एनर्जी पार्टिकल इज लो सो दे रिमेन क्लोज टू ईच अदर. सॉलिड स्टेट के अंदर जो थर्मल एनर्जी है वो बहुत लो होती है, इसकी वजह से वो एक दूसरे के क्लोज रहते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं स्ट्रॉन्ग इंटर पार्टिकल अट्रैक्टिव फोर्स को. और एट द मेल्टिंग पॉइंट थर्मल एनर्जी यूज की जाती है ओवरकम करने के लिए अट्रैक्टिव फोर्स को पार्टिकल्स के बीच में, एंड सॉलिड जो है लिक्विड के अंदर चेंज हो जाते हैं. इस स्टेज पर पार्टिकल्स मूव कर रहे होते हैं उनके फिक्स्ड पोजीशन से दूर. और इंटर पार्टिकल डिस्टेंस जो है स्लाइटली इंक्रीज हो जाता है, रिड्यूस कर देता है स्ट्रेंथ को अट्रैक्टिव फोर्सेस की एक लेवल पर जो अलाउ करता है पार्टिकल्स को कि वो उसके आसपास मूव कर सके, तो स्टिल विद इन अ लिमिट स्पेस, एक लिमिट स्पेस के अंदर ही. और गैसियस स्टेट के अंदर जो है पार्टिकल्स के अंदर बहुत एनर्जी होती है जो कि ओवरकम कर देती है फोर्सेस को और फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को बिटवीन देम एंड मूव फ्रीली इन ऑल डायरेक्शन. वो मूव करते हैं फ्रीली ऑल डायरेक्शन के अंदर. पार्टिकल नेचर ऑफ द थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, दिस इज शोन एज बिलो. देखिए थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर शो कर रखी हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. सॉलिड की बात करें, देखिए सबसे पहले हम सॉलिड के बारे में पढ़ते हैं. इंटर पार्टिकल स्पेसिंग मिनिमम है. पैकिंग ऑफ पार्टिकल्स जो है आर क्लोजली पैक्ड, जो पार्टिकल्स हैं वो क्लोजली पैक्ड होते हैं. इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन जो है ज़्यादा होता है. मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स जो है ना के बराबर होता है, मीन्स जब वाइब्रेशंस होती हैं तभी होता है. लिक्विड के अंदर क्या होता है, लिक्विड के अंदर इंटर पार्टिकल स्पेस होता है थोड़ा सा, लिक्विड से स्पेस जो है उनमें मिनिमम होता है, इसमें इससे सॉलिड के कंपैरेटिवली लिक्विड के अंदर ज़्यादा होता है. पार्टिकल्स लाइट लिटिल लूजली पैक्ड होते हैं.
सॉलिड्स की कंपैरेटिवली इसमें जो पार्टिकल्स हैं वो लूजली पैक्ड होते हैं, और इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन स्लाइटली वीकर होता है सॉलिड्स में, इसलिए जो मूवमेंट है पार्टिकल्स की वो एक लिमिट स्पेस के अंदर हो जाती है। गैसेस की बात करें तो गैसेस के अंदर देखिए क्या होता है, इंटर पार्टिकल स्पेसिंग बहुत ज़्यादा होती है, पार्टिकल्स फ्रीली मूव कर सकते हैं। इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन मिनिमम होता है, इतना मिनिमम होता है कि ना के बराबर होता है। एंड मूवमेंट ऑफ पार्टिकल जो है ऑल ओवर द स्पेस, जितना भी स्पेस अवेलेबल होता है उस पूरे में मूवमेंट हो जाती है। फॉरगेट मी नॉट, आइए बच्चों एक क्विक रिवीजन करते हैं इस चैप्टर की। देखिए, मैटर इज कंपोज्ड ऑफ एक्सट्रीमली स्मॉल पार्टिकल्स। मैटर जो एक्सट्रीमली स्मॉल पार्टिकल से मिलकर के बना होता है, ये पार्टिकल्स एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे को होल्ड करके रखते हैं, इसलिए इन्हें इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहा जाता है। इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन आर स्ट्रॉन्गेस्ट इन सॉलिड्स के अंदर स्ट्रॉन्ग होता है, लिटिल वीकर होता है लिक्विड्स के अंदर, और बिल्कुल वीकेस्ट होता है गैसेस में। सॉलिड्स की एक फिक्स शेप होती है, साइज होता है, जिसकी वजह से वो स्ट्रॉन्ग इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन होता है, मिनिमम इंटर पार्टिकल स्पेस होता है, एंड नो फ्री मूवमेंट ऑफ कॉन्स्टेंट पार्टिकल्स। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का जो मूवमेंट है वो ना के बराबर होता है। लिक्विड्स की बात करें तो वो स्लाइटली वीकर होते हैं सॉलिड की कंपैरेटिवली, इनके पार्टिकल्स जो हैं वो अनेबल करते हैं उनको मूव करने के लिए एक पर्टिकुलर स्पेस के अंदर, और प्रोवाइड करते हैं एक इंटर पार्टिकल स्पेसिंग। इसी वजह से लिक्विड्स की एक डिफाइनाइट शेप नहीं होती है, और डिफाइनाइट वॉल्यूम नहीं होती है, ना ही फिक्स शेप होती है। और अगर हम गैसेस की बात करें तो उनमें जो इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन है वो ना के बराबर होता है, और इनके पार्टिकल्स कंप्लीटली फ्री होते हैं मूव करने के लिए ऑल ओवर द स्पेस, जितना भी स्पेस अवेलेबल होता है उसमें, और रिजल्टिंग मैक्सिमम इंटर पार्टिकल स्पेसिंग। जो इंटर पार्टिकल स्पेसिंग है वो बहुत ज़्यादा होती है, और गैसेस की भी अपनी शेप और वॉल्यूम नहीं होती है। एक्सरसाइज take the correct one. Number one, the primary difference between solids and liquids is that the constant particles are D. Closely packed in solids and move past each other in liquid. Rest questions खुद से कीजिएगा. Fill in the blanks. Matter is made up of very tiny dash particles. Rest questions खुद से कीजिएगा. C. Write T for true and F for false statements. Number one, melting ice into water is an example of transformation of a solid into a liquid. True. Rest questions खुद से कीजिएगा. I hope you learned this chapter very well. Now you have to do the revision of this chapter at your home.